अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरे सब कैसे होंगे इंशाल्लाह। आज का वीडियो है टोयोटा आइलैक्स 4x4। इसका स्टार्ट करने के बाद इंजन से आवाज कर रहा है, देखेंगे पुल्ली है कि क्या है प्रॉब्लम, देखते हैं। बेयरिंग आवाज कर रहा है किर करके। अभी इसका बेल्ट उतार के देखना पड़ेगा। रजिस्टर के लिए ये पाना लगाएंगे 14 नंबर का, बाद में से कीजिएंगे पर देखें। अभी इसका बेयरिंग सब चेक करेंगे, बेल्ट भी। दिख रही है कंप्रेसर भी सही है। देखिए स्टीयरिंग वाला पंप भी सही है। ये देखिए, ये जो बेल्ट रजिस्टर है ये आवाज कर रहा है, इसका बेयरिंग खराब है। इसको खोलेंगे सिद्धार्थ का। देखिए डेनमो का भी सही है, सब पुली सही है, बस वो एडजस्टर वाला बेयरिंग खराब हो गया है। बेल्ट एडजस्टर सही है, इसका पुली बस निकाल के बेयरिंग चेंज कर देते हैं। खराब हो गया है, इसका नंबर है 6203। चेंज कर देते हैं, नया लगाएंगे। देखें ये बैठ गया बेयरिंग। ये देखें, अभी लगा देते हैं। बोल्ट सब लग गया है, अभी टाइट कर देते हैं। देखिए फुल टाइट करने में नीचे जा रहा है, इसलिए एडजस्टर वाला नट में दूसरा पाना पकड़ना पड़ेगा, फिर टाइट करना है फुल। देखिए अभी सही है, आवाज नहीं कर रहा है। देखिए ये घर कर रहा था। अभी बेल्ट लगा देते हैं। ये देखे बेल्ट सब लग गया है, अभी दिखा देता हूँ कैसे लगाना है। ये देखे पहले क्रैंक वाला पुल्ले पे नीचे और उसका साइड पे लेफ्ट साइड में देखे छोटा पुल्ली से जाता है सीधा डायनमो में, डायनमो से स्टीयरिंग वाला पंप में, स्टीयरिंग वाला पंप से ये बेल्ट एडजस्ट वाला पुल्ली में लगेगा और उसके नीचे ये पंखा वाला पुल्ली में फिर लेके जाएंगे एसी वाला कंप्रेसर पे, और उसके नीचे छोटा पुल्ली है। बस इतना ही है। अभी स्टार्ट करके चेक करेंगे। क्या है वहाँ पे? अब सही हो गया है। इंशाल्लाह की वीडियो इतना ही है। वीडियो पसंद आ गया चैनल को सब्सक्राइब करें, लेकर अच्छे से। अस्सलाम वालेकुम।